गुड आफ्टरनून क्लास 11th, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल विल बी डूइंग गुड इन योर होम. सो क्लास, इन द लास्ट क्लास वी हैव कम्प्लीटेड, और यस्टरडे क्लास वी हैव कम्प्लीटेड अप टू एनाटॉमी ऑफ डाइकॉट एंड मोनोकॉट प्लांट्स, डाइक्लोटिडियंस, डॉर्सी वेंट्रल लीफ. ठीक है, यहाँ तक कम्प्लीट हो गया था. डॉर्सी वेंट्रल लीव्स कैसे होते हैं डाइक्लोटिडॉन में, हमने ये सारी चीज़ें कम्प्लीट कर ली थी. ठीक है, मैं बार बार आप लोगों को बोल रही हूँ, इफ़ यू पीपल वे आर नॉट going to read the chapter after the completion of video, so you are not able to understand the chapter. ठीक है, chapter अगर अच्छे से समझना है तो video के ख़त्म होने के तुरंत बाद please आप लोग जाके chapter को read किया करो. और this all the diagrams you have to draw in your copy, in your classwork copy. Okay, this is very compulsory to draw. Exam में भी आता है diclotodons, monoclotodons, stem, leaf. Okay, everything in exam it will come. So you must draw the diagram, transverse section of monocot leaf, transverse section of dicot leaf, dicot stem and monocot stem. Okay, so let's start. The monoclotidianus, it means isobilateral leaf. Okay, this type of leaf leaf arrangement you have seen in the monocot plants. So the anatomy of monocot leaf is like that of the dicot leaf is many ways. ठीक है, इट शोज़ द फॉलोइंग डिफरेंस. क्या फॉलोइंग डिफरेंस शो करता है? स्टोमेटा आर प्रेजेंट ऑन बोथ सर्फेस ऑफ द एपिडर्मिस. ठीक है, लोअर में और अपर में दोनों जगह पे इसमें स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं. सेकेंड, मीजोफिल इज नॉट डिफ्रेंशिएटेड इनटू प्लासिडे एंड स्पॉन्जी पैरेन्काइमा. जैसे कि डाइक्लोटिडॉन्स में मीजोफिल्स डिफ्रेंशिएटेड था, प्लासिडेज में और स्पॉन्जी पैरेन्काइमा में ऐसा बिल्कुल इसमें नहीं है. नाउ इन ग्रास सर्टन एक्सर्सियल एपिडर्मल सेल्स अलॉन्ग विद द वेन्स मॉडिफाइड इंटू लार्ज एम्प्टी कलरलेस सेल्स. ठीक है, ग्रासेस में तुम इस टाइप का स्ट्रक्चर देखोगे, दीज आर कॉल्ड एज बुली फॉर्म सेल्स. ओके, फोर्थ वन, पैरेलल वेनेशन इज रिफ्लेक्टेड इन द नियर सिमिलर साइज ऑफ वस्कुलर बंडल एक्सेप्ट इन वेन्स. ठीक है, वस्कुलर बंडल्स में तुमको पैरेलल वेनेशन दिखेगा एक्सेप्ट इन वेन्स इन मोनोकॉट्स लीव. So this is monocot leaves and dicot leaves. Hope you will all understand. See the picture, see the structure carefully. You are able to understand both the terms. Now secondary growth. ठीक है, अब इसका हम लोग देखेंगे. अभी तो हम लोग primary growth देख रहे थे. Now we are going to see the secondary growth. So secondary growth. Here you have seen the picture. The growth of the roots and stems in the length with the help of apical meristematum is called primary growth. As we all know that apical meristematum के through जो भी growth होता है plants में in their stems, in the length, these growth are called as primary growth. Now secondary growth is increase in girth of dicot plants. उनका girth increase होना चाहिए dicot plants का. Okay, so tissues involved in secondary growth are the two lateral meristematum. जो tissue involved होते हैं secondary growth में especially are the two, vascular cambium, ठीक है, and cork cambium. Vascular cambium and cork cambium, these two tissues are responsible for the growth involved in secondary growth. Now first one, vascular cambium. Secondary growth in dicot stem stages in transverse view. ये जो stages तुमको दिखाई दे रहे हैं transverse view है इसका. So see the picture clear carefully. It is the meristematic layer responsible for the cutting of vascular tissues xylem and phloem. In the young stem it is present in patches as a single layer between xylem and phloem. Later it forms a complete रिंग. ठीक है, जब यंग स्टेम होता है तो वो रिंग पैचेस में प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि एक सिंगल लेयर दिखाई दे रहा है जाइलम एंड फ्लोएम का. फिर लेटर इट विल कंप्लीट इनटू अ फॉलोइंग रिंग. पैचेस तुमको दिखा रहे हैं जाइलम एंड फ्लोएम के, लेटर जो लास्ट सेक्शन दिखाई दे रहा है डायग्राम का, दिस वन कंप्लीट इनटू अ रिंग. ठीक है, ये पूरा एक रिंग दिखाई दे रहा है. ओके, नाउ वस्कुलर कैम्बियम, फॉर्मेशन ऑफ अ कैम्बियल रिंग. ठीक है, वस्कुलर कैम्बियम इज अ फॉर्मेशन ऑफ अ कैम्बियल रिंग. ये देखो, ये है वस्कुलर कैम्बियम. दिस आउटर रेड पोर्शन जो दिखाई दे रहा है ना, ये है वस्कुलर कैम्बियम. ओके, इन डाइकॉट स्टेम्स सेल्स ऑफ कैम्बियम प्रेजेंट बिटवीन प्राइमरी जाइलम एंड प्राइमरी फ्लोएम. ओके, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम. डाइकॉट स्टेम में जो सेल्स कैम्बियम में प्रेजेंट होते हैं बिटवीन प्राइमरी जाइलम एंड प्राइमरी फ्लोएम, ये तो हम लोग पढ़े थे स्टार्टिंग में ही, इन इंटरफेसिकुलर कैम्बियम. ओके, नाउ सेकेंड, सेल्स ऑफ मेडुलरी सेल्स एंड जॉइनिंग दिस इंटरफेसिकुलर कैम्बियम बिकम मेरिस्टमैटिक एंड फॉर्म इंटरफेसिकुलर कैम्बियम. दस अ कंटिन्यूस रिंग ऑफ कैम्बियम इज फॉर्म. ये कंटिन्यूस रिंग फॉर्म होता है.
ठीक है, एज यू सी इन द पिक्चर. नाउ एक्टिविटी ऑफ कैम्बियल रिंग, अब इसका काम क्या है. द कैम्बियल रिंग बिकम्स एक्टिव एंड कट ऑफ न्यू सेल्स बोथ टूवर्ड्स द इनर एंड द आउटर साइड्स. अभी क्या करता है, न्यू सेल्स का फॉर्मेशन करता है. ओके, बोथ द सेल्स कट ऑफ टूवर्ड्स द पिथ मैच्योर इनटू सेकेंडरी जाइलम. जो पिथ के साइड पे होते हैं वो सेकेंडरी जाइलम होते हैं इनसाइड, ठीक है, जो पिथ दिखाई दे रहा है. एंड द सेल्स कट ऑफ टूवर्ड्स द पेरीफेरी मैच्योर इनटू सेकेंडरी फ्लोएम. और जो पिथ पेरीफेरी के बाद में टूवर्ड्स होते हैं, अब बैकवर्ड डायरेक्शन में होते हैं, दे डेवलप्स इनटू सेकेंडरी फ्लोएम. ठीक है, नाउ कैम्बियम इज मोर एक्टिव ऑन द इनर साइड देन ऑन द आउटर साइड. एज अ रिजल्ट मोर सेकेंडरी जाइलम इज प्रोड्यूस्ड देन सेकेंडरी फ्लोएम एंड सून फॉर्म्स अ कॉम्पैक्ट मास. इनर साइड में जो कैम्बियम होता है ज़्यादा एक्टिव होता है, तो सेकेंडरी जाइलम क्योंकि इनर साइड में फॉर्म हो रहा है तो वो ज़्यादा एक्टिव होगा एज कम्पेयर टू, क्योंकि वो ज़्यादा है एज कम्पेयर टू सेकेंडरी फ्लोएम. नाउ प्राइमरी सेकेंडरी फ्लोएम गेट्स ग्रेजुअली क्रस्ट ड्यू टू द कंटिन्यूड फॉर्मेशन एंड एकम्बुलेशन ऑफ सेकेंडरी जाइलम. हाउएवर प्राइमरी जाइलम रिमेन्स इंटैक्ट इन अराउंड द सेंटर. प्राइमरी और सेकेंडरी फ्लोएम्स क्या होते हैं, वो क्रस्ड आउट होते हैं क्योंकि जाइलम में ज़्यादा एक्टिविटी शो हो रही है, ज़्यादा सेकेंडरी जाइलम में तो ज़्यादा फॉर्मेशन हो रहा है. ठीक है, प्राइमरी जाइलम रिमेन्स इंटैक्ट इन और अराउंड द सेंटर. एट सम प्लेसेस कैम्बियम फॉर्म्स अ नैरो बैंड ऑफ पैरेन्काइमा विच पास थ्रू द सेकेंडरी जाइलम एंड द सेकेंडरी फ्लोएम इन द रेडियल डायरेक्शन. दीज आर द सेकेंडरी मेडुलर रेस. ऐसा कुछ इसमें बहुत ज़्यादा पढ़ने का नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं, तुमको थोड़ा सा रीड करना और समझना है कि एक्चुअली में क्या हो रहा है. ओके, नाउ ऑटम वुड स्प्रिंग वुड. ठीक है, जो स्प्रिंग वुड होता है वो कैसे दिखाई देता है, देखो. मैनी फिजियोलॉजिकल एंड एनवायरमेंटल फैक्टर्स कंट्रोल द एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम इन स्प्रिंग सीजन. कैम्बियम इज़ वेरी एक्टिव. ठीक है, स्प्रिंग सीजन में कैम्बियम ये जो बहुत एक्टिव होता है एंड प्रोड्यूसेस मैनी xylary elements having vessels and wider cavities. This wood is called spring wood, early wood. ठीक है, early wood यानी जो जल्दी बन जाता है. It is lighter in color and has a lower density. Density मतलब जो thickness है वो कम होगी और बहुत light होगा color में. ठीक है, जो अंदर का, सबसे अंदर का जो wood होता है. Now spring wood and autumn wood again in winter cambium is less active and forms fewer axillary xylems having narrow vessels. This wood is called as autumn wood or late wood. अब क्या होता है, विंटर के टाइम पे कैम्बियम बहुत लेस एक्टिव रहता है. ठीक है, एंड फॉर्म अ फ्यूअर ज़ाइलरी एलिमेंट्स हैविंग नैरो वेसल्स. दिस वुड इज कॉल्ड एज ऑटम वुड. और कैम्बियम मतलब सिर्फ वुड, जो इनर लेयर होता है, जो वुड का फॉर्मेशन होता है, दिस इज सेड टू बी एज कैम्बियम. ठीक है, और क्या, किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, ऑटम वुड का, जिसको लेट वुड बोलते हैं. ठीक है, स्प्रिंग वुड इनर है, जो ऑटम वुड है जस्ट उसके ऊपर में है. नाउ इट इज़ डार्कर एंड एज हायर डेंसिटी. ये एज कम्पेयर टू स्प्रिंग वुड से डार्कर होता है और इसकी जो डेंसिटी होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है. दिस टू काइंड ऑफ वुड्स डैट अपीयर्स एज अल्टरनेट कंसेंट्रिक रिंग्स कंस्टिट्यूएंट एंड एनुअल रिंग. दिस इज यूज टू एस्टिमेट द एज ऑफ ट्री. ठीक है, अब इस वुड जो हो रहा है, जो फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, अल्टरनेट रिंग फॉर्म कर रहे हैं. ठीक है, एनुअल रिंग जिसको बोलते हैं, ये जो क्या करता है, इसको हम लोग यूज़ करते हैं टू फाइंड आउट द एज ऑफ ट्री. दिस इज सेट टू बी एस डेंक्रोनोलॉजी. ओके, डेंक्रोनोलॉजी बोलते हैं इसको. टू फाइंड आउट द एज ऑफ वुड इज सेट टू बी एस, एज ऑफ अ ट्री इज सेट टू बी एस डेंक्रोनोलॉजी. क्या बोला जाता है, डेंक्रोनोलॉजी. ओके, नाउ हार्टवुड एंड सैपवुड. अब हार्टवुड पड़े क्योंकि ये सेकेंडरी ग्रोथ है, सेकेंडरी ग्रोथ में स्टेम विल बी मैच्योर. सो हार्टवुड एंड सैपवुड, एज यू सी द हार्टवुड इन द पिक्चर एंड सैपवुड. जो इनर पोर्शन है, दिस इज सेट टू बी एस हार्टवुड, जो ब्राउन कलर का दिखा रहा है. जो येलोइश पोर्शन है, दैट इज सेट टू बी एस सैपवुड. उसमें ग्रोथ रिंग्स भी दिख रहे हैं, पिथ है, रेडिकल सरफेस है, ट्रांसवर्स सरफेस, टेंजेंटियल सरफेस, इनर बार्क एंड आउटर बार्क, सब कुछ है. ठीक है, सो सीन द पिक्चर, द हार्टवुड, द ब्राउन कलर पोर्शन इज सेट टू बी एज हार्टवुड विच इज़ इनर पोर्शन एंड द आउटर वुड इज सेट टू बी एज सैपवुड, जो आउटर मोस्ट पोर्शन है, जो येलोइश कलर का पोर्शन है. सो पिक्चर में क्लियरली सीन है द हार्टवुड एंड द सैपवुड. सो लेट डिस्कस देयर कैरेक्टरिस्टिक्स.
Heartwood is the hard, dead, dark brown colored, highly lignified and non-functional central part of the secondary xylem of old trees. अब heartwood क्या है? सबसे ज़्यादा hard, dead है, dark brown, कोई functional नहीं है, colored है, dark brown, non-functional, कोई function नहीं होता, central part of the secondary xylem. Secondary xylem का central part है of the old trees, जो trees बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं. Okay, now the dark color is due to the deposition of organic compounds, tannin, resins, oils, gums, aromatic substance, essential oil, etc. This substance make it hard, durable and resistant to the attack of microorganism and insects. अब ये क्यों होता है? Decomposition of some organic matter, जो अभी हम लोग पढ़े अभी, tannins, resins, oils, ये सारी चीज़ों की वजह से वो hard हो जाता है, बहुत ज़्यादा durable होता है, और it will, these all materials make it resistant to attack of microorganisms and insects. Insects और microorganism का भी attack उसमें फ़र्क नहीं पड़ता. Okay, now functions, mechanical support to the stem. This heartwood provides mechanical support to the stem. Now sapwood, it is the peripheral region of secondary xylem. Peripheral मतलब upper portion का region है. It is living and lighter in color, as I told you, ये living होते हैं और lighter color होते हैं, डार्क ब्राउन से येलोइश कलर में है. फंक्शन, इट इज़ इन्वॉल्व इन द कंडक्शन ऑफ वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम रूट टू लीफ. क्योंकि वो जो इनर पोर्शन है हार्ट वुड, वो तो नॉन फंक्शनल है, उसका कोई फंक्शन नहीं है, डेड है. सो जो पेरीफेरल पोर्शन है सैप वुड, वही करेगा, जाइलम एंड फ्लोएम उसी में प्रेजेंट होंगे, और इट दे विल प्रोवाइड वाटर एंड मिनरल एंड फूड टू द रूट टू द लीव्स ऑफ द प्लांट्स और ट्रीज, यू कैन से. सो दिस इज हार्ट वुड एंड सैप वुड इन वस्कुलर कैम्बियम. ठीक है, क्लियर हो गया. नाउ डिस्कस कॉर्क कैम्बियम. लेट अस डिस्कस अबाउट कॉर्क कैम्बियम. सो यू कैन सी द सैप वुड, हार्ट वुड, बार्क फ्लोएम, पेरीडर्म, कॉर्क कैम्बियम और कॉर्क. कॉर्क अच्छे से दिख रहा होगा, वस्कुलर कैम्बियम भी इसमें. अगर तुम लोग वुड को, सैप वुड को कट करोगे, जो ऊपर अपर लेयर है, तो सैप वुड में फोर डिफरेंट पार्ट होते हैं, बार्क, लिविंग फ्लोएम, पेरीडर्म यानी कॉर्क कैम्बियम, जो एक और जो उसका अपर लेयर है वो कॉर्क है, उसके इनर लेयर को कॉर्क कैम्बियम बोलते हैं, लिविंग फ्लोएम है, देन वस्कुलर कैम्बियम है. ठीक है, देन सैप वुड विल बी प्रेजेंट. सैप वुड के ऊपर ये तीन डिफरेंट लेयर्स वेयर प्रेजेंट. नाउ लेट्स स्टार्ट कॉर्क कैम्बियम. एज द स्टेम्स कंस्टिट्यूएंट्स टू इंक्रीज इन ग्रेथ ड्यू टू द एक्टिविटी ऑफ वस्कुलर कैम्बियम, द आउटर कॉर्टिकल एंड एपिडर्मिस लेयर्स गेट ब्रोकन. ठीक है, स्टेम क्या करता है, इंक्रीज करते रहता है ग्रिथ ड्यू टू द एक्टिविटी ऑफ वस्कुलर कैम्बियम, उसका ग्रिथ इंक्रीज होता रहता है. सो जो आउटर कॉर्टिकल होता है, एपिडर्मिस लेयर्स, वो क्या होता है, टूट जाता है, गेट ब्रोकन. इट इज़ बी रिप्लेस टू प्रोवाइड न्यू प्रोटेक्टिव सेल लेयर्स. क्यों होता है, क्यों रिप्लेस करते हैं, टू प्रोवाइड न्यू प्रोटेक्टिव लेयर्स. हैंस अनदर मेरिस्मेटिक टिश्यू कॉल्ड कॉर्क कैम्बियम फेलोजेन डेवलप्स यूजली इन द कॉर्टेक्स. अब क्या होता है, अगर वो रिप्लेस हो रहा है तो उसकी जगह पे न्यू प्रोटेक्टिव लेयर चाहिए. सो अनदर टिश्यू विल इन्वॉल्व लाइक कॉर्क कैम्बियम, जिसको फेलोजेन भी बोलते हैं, डेवलप्स यूजली इन द कॉर्टेक्स. ठीक है, कॉर्टेक्स में वो डेवलप्ड होता है. ओके, नाउ फेलोजेन इज अ कपल ऑफ लेयर्स थिक. इट इज मेड अप ऑफ नैरो थिन वॉल्ड एंड नियर द रेक्टेंगुलर सेल्स. अब ये फेलोजेन है जो कॉर्क कैम्बियम है, ये कपल ऑफ लेयर्स थिक हैं. As you see in the picture, it is made up of narrow, thin walled and nearly rectangular cell. इसके जो cell होते हैं वो narrow होते हैं, thin होते हैं और they are rectangular in shape. Now, phylogens cut off cells on both sides. दोनों साइड से cell का cutting करता है, growth होता है. The outer cell differentiated into cork, यानी phloem. जो outer cells होते हैं cork में दिखाई देते हैं, as you see in the picture here, cork is there. Okay? Now, and इनर सेल्स डिफ्रेंशिएटेड इंटू सेकेंडरी कॉर्टेक्स यानी फेलोडम. ठीक है, अब जो इनर सेल्स होते हैं वो सेकेंडरी कॉर्टेक्स में डेवलप्ड होते हैं, विच इज़ कॉल्ड एज फेलोडर्म. ठीक है, नाउ सेल्स ऑफ सेकेंडरी कॉर्टेक्स आर पैरेन्काइमेटस. अब जिसके सेल होते हैं दे आर पैरेन्काइमेटस, इट मीन्स दे हैव इंटर सेलुलर स्पेस, और वो जो सेल्स होते हैं वो बड़े बड़े होते हैं, सो दे आर पैरेन्काइमेटस. नाउ द कॉर्क इज इम्प्रेसिव. ठीक है, इम्परवियस टू वाटर ड्यू टू सबमरीन डिपोजिशन इन द सेल वॉल. ठीक है, जिसका कॉर्क क्या होता है, इम्परवियस होता है टू वाटर ड्यू टू
सबराइन डिपोजिशन इन द सेल वॉल, फेलोजेन, फेलम एंड फेलोडर्म, ये जो तीनों पार्ट एक और कैम्बियम के आर कलेक्टिवली नोन एज पेरीडर्म, दे आर कलेक्टिवली नोन एज पेरीडर्म, इट मीन्स कॉर्क कैम्बियम एज यू सी इन द पिक्चर. ड्यू टू द एक्टिविटी ऑफ कॉर्क कैम्बियम प्रेशर बिल्ड्स अप ऑन द रिमेनिंग लेयर्स पेरीफेरल टू फेलोजेन एंड अल्टीमेटली दिस लेयर डाई एंड स्लव ऑफ. अब ये जो एक्टिविटी होती है कॉर्क कैम्बियम में प्रेशर बहुत ज़्यादा बिल्डअप होता है जो अदर लेयर्स होते हैं पेरीफेरल टू फेलोजेन, ठीक है, पेरीफेरल टू फेलोजेन जो लेयर्स होते हैं एंड अल्टीमेटली दिस लेयर डाइज एंड स्लग ऑफ, अल्टीमेटली ये क्या होते हैं मर जाते हैं और वहाँ से हट जाते हैं. ओके, सो दिस इज कॉर्क कैम्बियम. नाउ बार्क, ठीक है, अब क्या पढ़ते हैं बार्क के बारे में पढ़ते हैं जो एकदम कॉर्क कैम्बियम का सबसे अपर लेयर होता है. बार्क, बार्क इज़ अ नॉन टेक्निकल टर्म डैट रिफर्स टू ऑल टिश्यूज, ठीक है, पेरीडर्म, सेकेंडरी फ्लोएम, सारे टिश्यूज़ को रेफर करता है. एक्सटीरियर टू द वस्कुलर कैम्बियम इट इज़ ऑफ टू टाइप्स, एक्सटीरियर टू वस्कुलर कैम्बियम इनर पोर्शन में बार्क दो टाइप के होते हैं, अर्ली यानी कि सॉफ्ट बार्क, लेट यानी कि हार्ड बार्क, ठीक है, अर्ली सॉफ्ट बार्क एंड लेट हार्ड बार्क. सो फर्स्ट वन अर्ली सॉफ्ट बार्क, इट इज़ फॉर्म्ड अर्ली इन द सीज़न, ये जल्दी फॉर्म हो जाते होंगे सीज़न वाइज अर्ली, दैट इज़ वाई दे आर सेट टू बी एज अर्ली और सॉफ्ट बार्क पहले फॉर्म होते हैं, देन आफ्टर मैच्योरेशन इट इज़ फॉर्म टूवर्ड्स एंड ऑफ द सीज़न, जैसे ही सीज़न एंड होता है प्लांट्स का ये फॉर्म होते हैं, सो दे आर सेट टू बी एज लेट और हार्ड बार्क. ओके, सो दिस इज हार्ड बार्क एंड सॉफ्ट बार्क और बार्क. आउटर मोस्ट पोर्शन, ब्राउन पोर्शन जो होता है ट्रीज में, दे आर सेट टू बी एज बार्क, उसी को बार्क बोलते हैं. सो दीज आर द बार्क्स, अर्ली एंड अर्ली सॉफ्ट बार्क एंड लेट हार्ड बार्क. नाउ लेंटिकल्स, लेंटिसल्स, लेंटिकल्स यू कैन से, एट सर्टेन रीजन फेलोजेन कट्स ऑफ क्लोजली अरेंज्ड पैरेन्काइमेटस सेल्स ऑन आउटर साइड, ठीक है, दिस सेल्स रप्चर एपिडर्मिस फॉर्मिंग अ लेंस शेप्ड ओपनिंग्स विच इज़ कॉल्ड एज लेंटिकल्स. अब क्या होता है जो फेलोजेंस होते हैं वो कट ऑफ हो जाते हैं क्लोजली अरेंज पैरेन्काइमेटस सेल्स, ठीक है, आउटर साइड पे. अब क्या होता है जो एपिडर्मिस ऊपर लेयर होता है वो रप्चर हो जाता है, टूट जाता है, फॉर्मिंग अ लेंस शेप्ड ओपनिंग्स, एक लेंस शेप ओपनिंग फॉर्म करता है एज यू सी इन द पिक्चर विच इज सेट टू बी एज लेंटिकल्स, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं लेंटिकल्स बोलते हैं. दे अकर इन मोस्टली वुडी ट्रीज, दिस टाइप ऑफ लेंटिकल्स अकर्स मोस्टली इन द वुडी ट्रीज. फंक्शन, लेंटिकल्स परमिट गैस एक्सचेंज ऑफ बिटवीन द आउटर एटमोसफियर एंड द इंटरनल टिश्यू ऑफ द स्टेम. अब स्टेम में गैस एक्सचेंज में यह हेल्प करते हैं, रप्चर हो रहा है, माउथ ओपन हो जा रहा है, तो इट विल हेल्प्स इन द गैस एक्सचेंज बिटवीन द एटमोसफियर एंड द इंटरनल टिश्यू ऑफ द सेल. ओके, नाउ सेकेंडरी ग्रोथ इन अ रूट, अब सेकेंडरी ग्रोथ किस में पढ़ेंगे, रूट में. ओके, सेकेंडरी ग्रोथ इन रूट्स, सो इन डायकॉट रूट वस्कुलर कैम्बियम इज कम्प्लीटली सेकेंडरी इन ओरिजिन, ठीक है, इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द टिश्यू लोकेटेड जस्ट बिलो द फ्लोएम बंडल्स, अ पोर्शन ऑफ पेरिसाइकल अबव द प्रोटोजाइलम, फॉर्मिंग अ कम्प्लीट एंड कंटिन्यूअस वेवी रिंग, इट लेटर बिकम्स सर्कुलर, ठीक है, देखो एक वेवी रिंग दिखाई दे रहा है, इट विल लेटर बिकम द सर्कुलर. प्राइमरी जाइलम, सेकेंडरी जाइलम, है ना, एनुअल रिंग, प्राइमरी फ्लोएम, सेम वही स्ट्रक्चर होता है, देर आर डिफरेंट स्टेजेस ऑफ द सेकेंडरी ग्रोथ इन द टिपिकल डायकॉट रूट. फर्दर इवेंट्स आर सिमिलर टू दोज ऑफ डायकोलॉटिड ऑन स्टेम, जैसे स्टेम में हुआ था सेम वैसे ही है, फर्स्ट एपिडर्मिस फॉर्म, देन कॉर्टेक्स, प्राइमरी फ्लोएम, कैम्बियम रिंग, एंडोडर्मिस, पेरिसाइकल एंड प्रोटोजाइलम. फर्दर इट विल डेवलप्ड, डेवलपमेंट के बाद जो सेकेंडरी जाइलम है, सेकेंडरी फ्लोएम रेज है, वो फॉर्म होते हैं, पहले प्राइमरी रहते हैं, आफ्टर द डेवलपमेंट दे फॉर्म द सेकेंडरी जाइलम एंड सेकेंडरी फ्लोएम. ओके, नाउ सेकेंडरी ग्रोथ ऑल्सो अकर्स इन स्टेम्स एंड रूट्स ऑफ जिम्नोस्पर्म्स प्लांट्स ऑल्सो, एंड सेकेंडरी ग्रोथ डज नॉट अकर्स इन मोनोक्लॉटिडॉन्स. सेकेंडरी ग्रोथ इन रूट्स मोनोक्लॉटिडॉन्स में अकर नहीं होते हैं, बट दे अकर्स इन द स्टेम्स एंड द रूट्स ऑफ जिम्नोस्पर्म्स प्लांट. ठीक है, ये एक चीज़ क्लियर हो रहा है यहाँ पे. अभी हम लोग सेकेंडरी ग्रोथ इन रूट्स पढ़े हैं, बट ये डाइक्लॉटिडॉन्स में होता है, मोनोक्लॉटिडॉन्स प्लांट्स में नहीं होता. एंड दिस सेकेंडरी ग्रोथ ऑल्सो अकर्स इन स्टेम्स एंड रूट्स ऑफ द जिम्नोस्पर्म्स. ओके, सो स्टूडेंट्स दिस चैप्टर इज कम्प्लीटेड.
होप यू विल ऑल अंडरस्टैंड द चैप्टर. इसमें सिर्फ क्या करना है, आप लोगों को रीड करना है, लर्न करना है चीज़ें. डायग्राम, स्पेशली डायग्राम लर्न करोगे तो अपने आप जो उसके फंक्शंस हैं, उसके जो पार्ट्स हैं, उसको तुम लोगों को एक्सप्लेन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी. सो वट एवर इट इज़ द मोनोक्लोटिनन स्टेम, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ रूट्स, जो भी है, अगर डायग्राम अच्छे से लर्न होगा, सारे डायग्राम्स को तो तुम लोग को बनाना ही है. जैसे ये दिखा रहा है एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम, सेकेंडरी ग्रोथ, प्राइमरी ग्रोथ, सारी चीज़ों को तुमको लर्न करना है अच्छे से. ये डायग्राम्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं प्लांट्स लीव्स के, डाइकॉट लीव का, ठीक है, डाइकॉट स्टेम, डाइकॉट मोनोकॉट स्टेम, एवरीथिंग यू हैव टू ड्रॉ इन द कॉपी. लाइक मोनोकॉट स्टेम, ओके, डाइकॉट स्टेम, ये सारी चीज़ें बनाना है. ट्रांसवर्स सेक्शन दिया हुआ है, मोनोक्लोटिडॉन्स रूट एंड डायक्लोटिडॉन्स रूट, ये सारा टॉपिक का डायग्राम तुमको अपनी कॉपी में बनाना है, क्लास वर्क कॉपी में. एंड यू हैव टू मस्ट रीड द चैप्टर आफ्टर द कम्प्लीटेशन ऑफ वीडियो, क्योंकि ये सिर्फ रीड करने का चैप्टर है. जब तक इसको रीड नहीं करोगे आफ्टर द कम्प्लीटेशन ऑफ वीडियो, यू पीपल वेर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द टॉपिक. ओके, होप यू विल ऑल लाइक टूडेज क्लास. So students, this is the last of the chapter. Now in the next class, we will start chapter number 7. Okay? Till then, take care of yourselves and please complete your copy. Thank you so much.